दोस्तों क्या आपको पता है कि टिटहिरी नाम की पक्षी पेड़ के ऊपर क्यों नहीं बैठती है? यह एक ऐसी पक्षी है जो ऊंची दीवारों, खंभों और तारों पर भी नहीं बैठती है, क्योंकि इस पक्षी को ज्यादा ऊंचाई तक उड़ना नहीं आता। इसी वजह से टिटहिरी पक्षी ऊंची दीवारों पर नहीं बैठती है। इस पक्षी के पंजे जमीन पर चलने के लिए अनुकूलित होते हैं, अर्थात टिटहिरी के पंजों में आगे की उंगलियां तो होती हैं, किंतु पीछे की उंगलियां नहीं होती हैं, जो कि मुख्यतः किसी पेड़ या टहनी को पकड़ने में काम आती हैं। टिटहिरी के पंजों में पीछे की उंगली न होने के कारण वह किसी भी पेड़ या टहनी पर पकड़ नहीं बना पाती, जिसकी वजह से टिटहिरी पेड़ पर नहीं बैठ पाती। कुछ ग्रामीण लोगों और किसानों का यह भी मानना है यदि यह पक्षी पेड़ पर बैठी दिखाई दे तो भूकंप आने की संभावना होती है, ऐसा लोगों का मानना है, लेकिन मैं इस बात की पुष्टि नहीं करता। वैसे दोस्तों सभी लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।